तो फ्रेंड गाड़ी है हुंडई एक्सेंट सीएनजी पेट्रोल। गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो मिसिंग के रिलेटेड प्रॉब्लम है और माइलेज प्रॉब्लम है, पिकअप अच्छा नहीं है गाड़ी का। तो सारी ही प्रॉब्लमों को ख़त्म करेंगे। और गाड़ी की एसी भी नहीं चल रही है, तो इसमें एयर असेंबली चेंज करेंगे, इसकी एयर फिल्टर असेंबली और इसका पाइप, और 1 नंबर का प्लग चेंज करेंगे, फोल्ड बनना है 1 नंबर का। लीड भी चेक करेंगे इसकी, और एसी की गैस चार्जिंग करेंगे। जो सारी समस्याएं हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी ये काम करने के बाद। गाड़ी हो जाएगी एकदम परफेक्ट ओके की रिपोर्ट। तो ये हमने ओरिजिनल एयर असेंबली मंगाई है इसकी, जेनमन हुंडई की। और इसका पाइप जो है वो बिल्कुल अलग से आता है, एयर असेंबली अलग आती है, पाइप अलग आता है। जेनमन की यही पहचान है। और जो लूज वाली होगी वो पूरी कंप्लीट आ जाती है। तो गैस भी हमारी डल चुकी है गाड़ी के अंदर। तो ये गैस भी हमारी जा चुकी है। स्टार्ट कर गाड़ी। और चेक करते हैं, एसी परफेक्ट हमारी चल रही है, बिल्कुल चिलिंग आ गई है गाड़ी के अंदर। ये केबिन फिल्टर इसमें जेनमन हुंडई का लगाएंगे और देखते हैं कस्टमर क्या कहते हैं, रिजल्ट लेते हैं गाड़ी का। भाईजान मजा आ रहा है इसी में? चिल्ड कर रही है या नहीं? बताओ ना इनके को मुंह करके, बढ़िया मजा आ रहा है या नहीं? चलो।